यहाँ पे एसकेएस के द्वारा एक अच्छा खासा नॉक निकाले, डीएमआर आपको देखने को मिलेंगे, वहां पे टिक्जी को भी नॉक डाउन करा मैटर। ये डीएमआर एक्शन चल रहा है बिल्कुल इरांगल में, बट आईसी ने वहां पे ग्रेनेड फेंक के कुछ किल्स निकाले। नावी के प्लेयर यहाँ पे एलिमिनेट हो चुके सारे इवन पोजिशन, बट यहाँ पे सेक्समैन को वहां पे नॉक डाउन जरा करा जाएगा। इसी के साथ इवन ईस्पोर्ट्स का भी खात्मा नजर आएगा लोगों को, एरोवुल्फ के ऊपर बहुत ही को स्पॉट आउट किया था आउट एट द ओपन नोवा एक्सकेएफ। आई डोंट नो इन्होंने अलाउ कैसे किया नोवा एक्सकेएफ को उन बिल्डिंग्स तक पहुंचने के लिए, वो बहुत बड़ी मिस्टेक थी बिल्कुल। बट हमारे सामने अब यहाँ पे फाइट नजर आ रही है 4 AM की, वो लोग बिल्कुल जोन के ऊपर चढ़ के वाली फाइट ले रहे हैं। एंड आरआरक्यू आ चुके हैं टॉप पे, बिकॉज चारों प्लेयर उनके जीवित है और सबसे ज्यादा किल्स भी उनके। जिमी यहाँ पे मिनी 14 का एक्शन दिखाते हुए नजर आ रहे हैं, एवन ईस्पोर्ट्स के डांटे को नॉकडाउन करते हुए। एंड 6 टाइम भी नॉकडाउन हो चुके उस वेयर हाउस में, बट ये सीमेंट इतना लंबा जा पाते इस वाले मैच में, ये कब तक सर्वाइव कर पाएंगे? आई थिंक ये आपने सवाल बहुत ही ज्यादा सही रखा है। सुका क्रॉसर वहां पे था तो आई डोंट थिंक ज्यादा देर तक जैक सर्वाइव करने वाले इस मैच में। ब्लू जोन भी यहाँ पे आ चुका है, और केतन आप भी अग्री करेंगे कि अगले 4 मिनट के अंदर ये गेम बहुत ज्यादा क्योटिक बनने वाला है, काफी ज्यादा एक्शन नजर आएगा। एक्शन की बात करें रोनाल्डो, मजेदार बात केतन मेरे लिए ये है कि A1 ईस्पोर्ट्स, मैं बोलने वाला था A1 ईस्पोर्ट्स अभी तक सर्वाइव कर रही है, लेकिन जैक्स फाइनली इस गेम से वापसी करते हुए अब ये I don't think he realized it. I was about to mention it, but that was a really, really close hop. Imagine if he shot both the gas tank, that would be a disastrous moment for him. However, Paraboy here going to be going for his signature play here. He gets the red dot shot in here from afar. He knocks one of the members there as a Nova XQF. They're looking to go in for the push against A1 here, and that's going to be an opportunity for them here. They got one knock. Paraboy is pretty much stuck all alone by himself here, but the rest of the teams coming from Nova is thinking to go in for the push. But at the same time, well, Winery is not exactly inside of the zone, so going for the next phase of the zone and position is going to be the key component here. Meanwhile, they do have one member who's pretty much stuck in the open as well. Jimmy, yes, kind of one of members from Dante here. Jimmy on top of the roof, going to be taking advantage and try and punish the guys from A1 who tries to leave the Winery without him knowing here. And as soon as they get two knocks in, look at this, Nova, they are gonna go swarm over the guys from A1 here, as Jamie with the perfect positioning here to take advantage of the situation here. Nicely done here coming from Jamie, and now they are gonna be regrouping here. They've got a couple 2 KP, the damage has been done, but looks like, do they want to go in for the zone or do they want to finish them up and worry to fight for another fight here, Shu? I don't think Jimmy is that perfect anymore based on the current circle. The blue is closing even further, more shrinking it hard for Jimmy to jump down. I'm figuring things out for Jimmy. Jimmy, the moment he jumps down, Jack's going to be waiting with his rifles just across there. And we saw a couple of smoke being tossed down from the rooftop. Well, all they're still waiting for Jimmy to come down and climb down from there. He's already preparing himself, prep up quickly for the nade, hoping to toss it over Jax. Now, Jax, how can he get out from here? It's kind of a stuck place there. And now we have only 9 left for A1 to save Jax. Can they actually reach out to him? Well, Secret Jin along the way. Oh, this is just tough for A1. They got split up and it's too far. And although when it comes to his nade, he never misses. Yeah, there's nothing much Nin can actually do in this situation here. He tried his best, and look at this. A1, they don't have vehicles. He's pretty much all by himself here. Nova played that extremely well here. A big, big run there coming from Jimmy here. Great coordination with Jimmy as well. ज्यादा देखने को मिलती है कि प्लेयर्स इतना ज्यादा डिले हो जाते हैं क्योंकि टीम्स उनके आगे लड़ रही होती है, उनको प्रेशर फील होता है उस चीज का, और फिर प्ले जोन ही उनको पिकअप करके इस गेम से बाहर कर देता है। लेकिन फिलहाल कोनिना पावर को यहाँ से जल्दी से निकाल उनको भी मुश्किल हो सकती थी, बट A1 ईस्पोर्ट्स ये वाली फाइट अपनी बनाएगी, लेकिन खतरा टला नहीं है। अल्फा 7 उनके बिल्कुल पीछे, अब A1 ईस्पोर्ट्स उसी जगह आकर के फंस गए जहां उन्होंने किसी और टीम को फंसाया था।
जी हाँ, लेकिन सिर्फ अल्फा 7 नहीं है यहाँ पे, ये देखिए नोवा एक्सक्यूएफ भी यहाँ पे मौजूद है, लेकिन अब आई थिंक 4AM आ चुके हैं जो जाने अनजाने में A1 Esports को थोड़ी सी सहायता करते हुए, क्योंकि अल्फा 7 के ऊपर 4AM ने प्रेशर बनाना चालू कर दिया। पावर ट्रिपल 8 भी एक अच्छे एंगल पर मौजूद है, तो वहां से वो भी थोड़ी बहुत दिक्कतें क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक एक्स फैक्टर इस पूरी फाइट के अंदर, एक एक्स फैक्टर वो प्लेयर बन जाते हैं जिनका मैंने और केतन ने दिन के शुरुआत में बोला था कि इनसे भाई हमें तो बहुत ज्यादा डर लगता है, वो है नोवा एक्सक्यूएफ के जिमी। ये प्लेयर कब क्या कर दे आपको कुछ पता, टीपी का इस्तेमाल करके अंदर घुस के मारने की कोशिश जरूर है, लेकिन स्मोक्स हेल्प कर रहे हैं आरआर क्योंकि G9 को वो एक एक करके किल बटोर रहे हैं, और फ्रोजन को नहीं पता था, फ्रोजन ऊपर जा चुके हैं और G9 को ऊपर आने से रोका जाएगा कहीं ना कहीं, फ्रोजन ही इज द टॉप फ्लोर। अभी भी दिक्कतें थम नहीं रही हैं, दांते होंगे यहां पर पहली कैजुअल्टी एंड मे बी फर्स्ट ब्लड भी हो सकते हैं पूरे लॉबी के लिए, क्योंकि रेजी अपना क्रॉसर उधर ही टिका करके बैठे हुए, और ये ब्लीड आउट भी हो जाएंगे जब तक बाकी उनके टीममेट्स आएंगे। एंड उससे पहले क्लास डिजिटल एथलेटिक्स के रीजी ने उनको लॉकडाउन करते, बट यहाँ पे साइलास को लॉकडाउन करे, सिनिस्टर का बहुत ही प्यारा एक ट्रेड फायर शॉट हम लोगों को नजर आया, सेले में उनके बहुत ज्यादा करीब है, बट लेट्स सी। A1 Esports की बस एक ही यही कमी रही है कि चारों प्लेयर आखिरी तक जिंदा नहीं रहते और बहुत ज्यादा स्प्लिट में हो जाते हैं, तो मैच के बीच में कोई भी टीम बहुत ज्यादा इजी फील करती है आपके एक एक प्लेयर को फिनिश डाउन करना इफ यू कंपेयर विद द फुल स्टैक टीम टुगेदर। बिल्कुल बिल्कुल, ये चीज आपने काफी सही तरीके से बताई, लेकिन अब साइलेंस को देखिए, उन्होंने हेल्थ अपनी लगा ली है, वो जो भी नॉकआउट हुए थे लाइक उनको अब उस चीज से फर्क नहीं पड़ता है, वो वापस से अपने पैरों पर खड़ चुके हैं और अब फाइट लेना यहाँ पर चाहेंगे। क्लास इशल एक किल है जो अभी लॉबी का पहला ही किल निकल कर आता है। A1 Esports के प्लेयर्स की दिक्कत है अभी यहाँ पर, ये वापस से बन चुके हैं कि प्लेयर्स एक दूसरे से दूर है। RX Jax को देखिए थोड़ा सा पीछे है, सिनिस्टर एक और एरिया पर, मीनवाइल उनकी आपस में फाइट्स चलती रहेंगी, बट एक और टीम हमें यहां से दिख रही है जिनका ध्यान शायद वहां पर जा सकता है अगर उनको हल्का सा भी पुश डाउन किया गया, दैट्स बी 4AM। ये प्लेयर्स अभी भी अपने चिकन डिनर्स काफी अच्छे तरीके से समेटे हुए हैं, लॉबी को अच्छे तरीके से डोमिनेट कर रहे हैं। इट्स जस्ट वन थिंग, ये अपने आप के लिए यहां से किल्स और बटोरना चाहेंगे अगर अगर इनको हल्का सा भी चांस मिलता है तो। बिल्कुल, बट अभी जैक्स वेट कर रहे हैं पेशेंटली बिकॉज 4AM का स्क्वाड अभी स्प्रेड आउट होता हुआ नजर आएगा थोड़ी देर में, बट यहाँ पे सोलिस ऊपर क्लाइम करते हुए नजर आ रहे हैं, इसी तरीके से डांटे ओपन में स्पॉट डाउन हुए एंड रेजी ने उनको पूरा फिनिश करा। एंड ये टीम ऐसी जो बिल्कुल आपको पता भी नहीं चलेगा स्प्रेड होंगी एंड आपको आपके पूरे स्क्वाड को खा जाएगी, बट यहाँ पे ऑलरेडी सैंडविच पोजीशन बन चुकी है। मेरे को लगता है जैक्स यहाँ पे जिंदा बच पाए बिकॉज सेलम या तो ये किल निकालेंगे या तो फिर 4AM का कोई प्लेयर, एंड हो सकता है शायद टीम क्लास डिजिटल एथलेटिक्स के कोई प्लेयर 4AM के प्लेयर को नॉकडाउन करते, बट वहाँ पे साइलास और सुक दोनों एक दूसरे को स्पॉट कर चुके हैं, बट किसी ने एक दूसरे को बुलेट कनेक्ट करी नहीं अभी तक, एक ही किल आया है मात्र और एक ही कैजुअलिटी हुई है डांटे के नाम की जो क्लास डिजिटल एथलेटिक्स के प्लेयर के पास गई है, बट यहाँ पे डैमेज निकाला है स्वान का साइलास ने, अब स्पॉट हो चुके हैं एंड यहाँ पे ओके हेडशॉट पड़े, दैट मींस हेलमेट डैमेज हुआ होगा वहाँ पे। बिल्कुल, हेलमेट जरूर डैमेज हुआ होगा काफी बेहतरीन तरीके से, और उधर एक निकाले बिकॉज क्लास डिजिटल एथलेटिक्स की भी फाइट वहां पे चल रही है। 4AM के सुक को उन्होंने पूरा फिनिश कर दिया, तो ये ट्रायंगल बना हुआ है जहां पे A1 Esports के प्लेयर भी नजर आ रहे हैं, वहां पे सोलस को उन्होंने नॉक डाउन करा, A1 के प्लेयर्स क्या ये वाली फाइट निकाल सकते हैं, सामने 6-9 मौजूद जरूर, बट यहां पे सिनिस्टर को ऑफ गार्ड पकड़ा जाएगा, उसके आसपास अभी भी कोई फाइट नहीं है। मीनवाइल A1 Esports का स्क्वाड 14th पोजीशन पे एलिमिनेट होता नजर आएगा, सेलम भी फिनिश हो जाएंगे, दैट मींस माइंड में ये चीज तो रहेगी, उसके बारे में बाद में आएंगे, लेकिन यहाँ पर पंचिंग बैग्स बनाया जा रहा है किसी को, बट A1 Esports सिनिस्टर को ऑलराइट फिनिश जरूर किया जाएगा। इस बार हल्की फुल्की दिक्कत है, देखिए अगर ये गाड़ी ना होती कहीं ना कहीं A1 Esports के प्लेयर्स भी हावी हो सकते थे, लेकिन गाड़ी भी थी पंचेस भी थे तो दिक्कत पड़ गई प्लेयर्स को, लेकिन बाकी तीन प्लेयर्स हैं, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद द फैक्ट कि अभी भी ये तीन प्लेयर्स उतने ही एग्रेसिव होना चाहेंगे। सिनिस्टर हालांकि उनकी कमी जरूर खलेगी टीममेट्स, जी कमी तो खलने वाली है, एक प्लेयर कम होने का मतलब अब आपका टीम का फायर पावर जो है वो कम हो चुका है। थोड़ा सा केयरफुल यहाँ पे रह के A1 Esports को अब इस गेम को आगे अंजाम देना होगा, और ये चीज़ बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है कि आगे की फायर फाइट्स अगर ये लोग लेट गेम स्टेज तक पहुँच जाते हैं, चार प्लेयर्स होने का मतलब अब चार डायरेक्शन में देख सकते हैं, तीन प्लेयर्स होने का मतलब वो एक डायरेक्शन एम्प्टी रहेगी। अगर आप एक ट्रायंगल फॉर्मेशन के लिए भी जाते हैं स्टिल वो फायर पावर लैक कर रही होगी और उसका इंपैक्ट आपको वो ओपन एरिया फाइट्स में फील होने वाला है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बट अभी के लिए हम देखते हैं जरूर, जैक्स को डाउन किया जा चुका है मीकू के द्वारा, नावी के प्लेयर्स दे आर यंग,
they are hungry and they are curious for everything. कभी शौकत आए जरूर थे लेकिन उनको अकेला छोड़ दिया गया यहाँ पर, कहीं ना कहीं दिक्कत उनके लिए भी हो चुकी है. मेको यहाँ पर नेट्स किए जा रहे हैं उनकी तरफ से, बट नोबडी होम. जी नोबडी इज होम, तो नेट्स का फायदा तो वहां पे नहीं होने वाला, कोई नॉक नहीं मिलने वाला. वेल शॉयकॉट अब खड़े हो चुके, मैटिक को स्पॉट करके उनको नॉकआउट कर सकते हैं, बट ये काफी रिस्की होने वाला. उन्होंने टिक्स के ऊपर टारगेट स्विच किया और शॉयकॉट के शॉट्स यहां पे मिस होते हुए टिक्स को इनकी पोजीशन का ज्यादा इज बेली सर्वाइविंग. और ये आता हुआ नावी के लिए काफी अच्छा नॉक जो कि मैक्यू ने निकाला है. और इसी के साथ नॉक नहीं था, वो फिनिश था, वो एंड था इस मैच में A1 Esports का. मेबी दिस वाज द गेम दैट नावी नीडेड. कंफ्यूज कर चुके खुद को कंफ्यूज किया और उनके पीछे इनके टीममेट भी थे. ओहो, ये बहुत ऊपर से मॉलोटोव बहुत प्रिसाइजली मारा है रॉम ने. दैट वाज अ ब्रिलियंट मॉलोटोव. और वो लगा भी, आप देखिए 69 की हेल्थ जा रही थी हल्की-फुल्की, सो दैट वाज अ रियली प्रिसाइज. 69 को एक बार देखना पड़ेगा आया कहां से, बट अब उसके ऊपर गोलियां चल रही हैं एंड रॉम अपने आप को फिर भी अभी इसी एरिया पर रखना चाहेंगे. वो भी यहां से नीचे नहीं आना चाहिए, हल्का सा, लेकिन अगर स्लिप हुए तो नीचे गिर सकते हैं. उनको पता है ये हाइट यहां पर डेंजरस रहेगी, वापस पीछे आएंगे. बट मैटो भी अच्छे तरीके से उनके ऊपर गोलियां चलाई गई थी. आपको याद होगा ये वही सर्कल है इफ यू रिमेंबर, जब A1 Esports के प्लेयर पीछे हील बैटल कर रहे थे और यहां पर चिकन मिला था. ये वैसा ही गेम था, लेकिन इस बार A1 Esports को यहां से जाना पड़ेगा. ये गेम एरोवुल्फ के हिस्से में जा सकता है. आपने गेम शुरुआत के टाइम मुझसे So, वो टीवी पे एफ पी स्विच करेंगे या नहीं करेंगे वो भी एक अलग चीज बन जाती है. इवन ईस्पोर्ट्स वाले अपार्टमेंट्स में पीछे क्लास डिजिटल के प्लेयर्स हैं और आगे की तरफ वहां पर दूसरी टीम भी आ रखी है. लेकिन यहाँ पर ज़ोल कोशिश करेंगे और आई शॉट को पिक ऑफ जरूर निकाल लेंगे उनके हिस्से में. आता हुआ आईसी के लिए एक ग्रेनेड किल. सिनिस्टर अभी भी कोशिश कर रहे हैं टिक्सी को डाउन करने की. उनका काफी अच्छा स्प्रे पहले गया था, डैमेज अच्छा खासा दिया था. अब वापस से कोशिश उस चीज की रहेगी, हल्का सा पहले बर्स्ट पर चलाया फिर ऑटो के ऊपर यहाँ पर गन चलाने की कोशिश थी, थोड़े से बर्स्ट शॉट सीधे. लेकिन टिक्सी अपने आप को अभी के लिए सेफ पाएंगे. मैं तो मेरे के अगर कोई पूछेगा तो आप कितने डेयरिंग, मैं बोलूंगा नो एक्सकेफ की तरह. नो एक्सकेफ की जितना बिल्कुल. और जिस तरीके से वो प्लेयर्स ने, मतलब क्या माइंडसेट हो, मतलब दो गाड़ियां यहां घुसेंगी, दो गाड़ियां उस घर के आगे, बट किस तरीके से उन लोगों ने पा करी. ऑल्दो उन्होंने एक प्लेयर खो दिया, बट यहाँ पे अगर हम बात करेंगे A1 Esports के शॉकआउट की, तो वो अकेले यहाँ पे इस अपार्टमेंट में फंसे हुए, बट उनके नीचे टीम सीक्रेट जिनके प्लेयर्स है. बट यहाँ पे क्या नावी सोच सकते हैं उस ए ड्रॉप को लेने की. वेल बहुत ज्यादा ओपन है, बट यहाँ पे मैटिक ट्राइटन ओपन में आने की, यहाँ पे क्या 6-9 बुलेट्स कनेक्ट कर पाएंगे, बट नहीं, वो ही स्टैक के पास ऑलरेडी पहुंच चुके हैं. डीए के जो सोललेस है वो नॉकडाउन हो चुके हैं मिनी 14 के सिंगल टैप्स के द्वारा, बट शॉकआउट उनको थोड़ा सा अब चौकन्ना रहना पड़ेगा. 6-9 उन्हें थोड़ी बहुत कोशिश करेंगे कवर देने के, बट यहाँ पे घर के अंदर की फाइटें, बट वहाँ पे गॉडलेस नॉकडाउन कर देंगे ये शारी को. अब देखते हैं कि आगे फाइट्स किस हिसाब से बनती है, बिकॉज़ BTR के प्लेयर्स भी RRQ के ऊपर दिक्कत देने की शुरुआत कर चुके हैं. अब A1 Esports के प्लेयर्स अपने एक किल को दूसरा किल, तीसरा किल, लाइक नंबर्स बढ़ाना चाहेंगे. कोशिश यहां पर है जरूर कॉस्मोस आएगी तो पाएं, थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है. कॉस्मोस के ऊपर शॉट्स आ रहे, कॉस्मोस भी यहां पर शॉट्स दे रहे हैं. वहां पर सिनिस्टर ने डाउन जरूर किया, बट दूसरी साइड से एक अच्छा कवर आता है. A1 Esports वाइप्स आउट सीक्रेट जेन इन अ रियली गुड फैशन. और यहाँ पे हर प्लेयर ने पूरा एक यू कैन से कंट्रीब्यूशन दिखाया है. दो किल यहाँ पे शॉयकॉट के थे एंड ये कॉन्फिडेंस चाहिए था इस वाली टीम को. बट अब पीछे से नावी को दिक्कत देनी है इन लोगों को, बिकॉज दो प्लेयर अभी भी फंसे हुए. दो किल वहां पे हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे क्या एक और नहीं, अभी दो ही प्लेयर है. मैटिक मेरे को नजर आ रहे हैं और उनके साथ एक और प्लेयर होंगे. अपने अपार्टमेंट में वो लोग स्ट्रिक कर बैठे. शॉयकॉट के पास तीन किल हैं एंड मेरे ख्याल से A1 Esports ने दिक्कतें दी हैं यहाँ पे 4M के प्लेयर, बट यहाँ पे राइट हैंड साइड में दो और नावी के प्लेयर्स हैं. बट यहाँ पे डांटे का ग्रेनेड जाएगा XKF के किंग को लॉकडाउन करने के. That was an amazing one. उस टीम के पास 8 किल्स ऑलरेडी, लेकिन दांते के ऊपर यहाँ पर शॉट्स दिए जा रहे हैं ऑर्डर के द्वारा. वो अपने टीममेट को कंफर्म नहीं होते देखना चाहेंगे यहाँ पर, लेकिन वो कंफर्मेशन निकलेगी. नोवा किल आता हुआ जिन्हें मीनवाइल मैटी को दिक्कत देगी. टिक्सी के ऊपर भी यहाँ पर प्रहार आता हुआ बेहतरीन तरीके से नावी को एलिमिनेट कीजिएगा. 4AM उनके पास भी नौ किल है. A1 Esports के पास भी यहाँ पर नौ किल है, बट सिनिस्टर के लिए दिक्कतें हो चुकी है. उनकी हेल्थ कम है. क्या A1 Esports यहाँ से फाइट निकाल पाएगी या फिर 4AM अपने आप को ऊपर देंगे, बट उनको साइड से गोलियां पड़ रही है. ऑर्डर ही इज सर्वाइविंग अपने लिए फर्स्ट एड लगाएंगे, लेकिन सिनिस्टर को भी उन्होंने स्पॉट कर लिया है. उनको पता यहाँ पर ज्यादा दिक्कत उनको बन सकती है, अकेले बचे हुए. बट ग्रेनेड ही ग्रेनेड यहाँ पर आते हैं. स्वान बचेंगे जरूर, बट ऑर्डर रीलोड के अंदर जाएंगे. हाँ, A1 Esports एक और फाइट बेहतरीन बना रही है अपने लिए. और यहाँ पे 4AM के प्लेयर्स को दिक्कतें देने के लिए, ओके यहाँ पे ज्यूस के आईसी को देखो वहां पे किस तरीके से क्राउच होकर वहां पे जाने की कोशिश करें. स्वान ट्राई करेंगे वो एक किल अपने नाम करें, बट यहाँ पे हसाकी ही वांट टू
give that revive to Sook, but yahan pe Dante aage badhte hue nazar aa rahe hain 3 kilometer ke samne, but yahan pe Zeus ke godless, he's also marching towards that victory, but top six teams hamare sikhe samne, but yahan pe godless ko thoda sa damage diya, tech ka damage diya, but aakhri mein yahan pe swan jayenge aur unko finish karenge apne liye, char kill confirm karenge, yahan pe Zeus ka elimination top 3 ke paas, but yahan pe shaykon bhi finish ho jayenge. Is this a game for team 4 angry man? And yahan pe Sook ko manage bhi zarur kar raha Dante, yahan pe dekhte hain wo bhi finish ho jayenge iske saath. Aakhri match team 4 angry man ye मैच खत्म करके जाएगा, और जिस खूबसूरती से इन प्लेयर ने